अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे टेलविंड सीएसएस डिस्प्ले। दिस क्लास इज यूज्ड टू डिफाइन हाउ द कंपोनेंट्स डिवीजन हाइपरलिंक हेडिंग्स आर गोइंग टू बी प्लेस्ड ऑन द वेब पेज। एज द नेम सजेस्ट, दिस प्रॉपर्टी इज यूज्ड टू डिफाइन द डिस्प्ले ऑफ द डिफरेंट पार्ट्स ऑफ द वेब पेज। डिस्प्ले क्लासेस ब्लॉक, इट इज यूज्ड टू डिस्प्ले एन एलिमेंट एज द ब्लॉक एलिमेंट। सेकेंड, इन लाइन ब्लॉक, इट इज यूज्ड टू डिस्प्ले एन एलिमेंट एज एन इन लाइन लेवल ब्लॉक कंटेनर। Inline, it is used to display an element as an inline element. Flex, it is used to display an element as the block level flex container. Inline flex, it is used to display an element as an inline level flex container. Table, it is used to set the behavior as table for all elements. Table caption, it is used to set the behavior as caption for all elements. Table cell, it is used to set the behavior of table cell for all elements. Table column, it is used to set the behavior of column for all elements. Table column group, it is used to set the behavior of column for all elements. Table footer group, it is used to set the behavior of footer for all elements. Header group, it is used to set the behavior of header for all elements. Row group, as the behavior of row for all elements. Table row, it is used to set the behavior of tr for all elements. Table row. Flow root, it is used to set the default value. Grid, it is used to display an element as the block level grid container. Inline grid, it is used to display an element as an inline level grid container. Contents, it is used to disappear the content. Hidden, it is used to remove the element. Block, it is used to display an element as the block level element. This class is used as a default property of division. This class places the division one after another vertically. The height and width of division can be changed using the block class. If the width is not mentioned, then the division under block class will take up the width of the container. Syntax, jisme put kiya gaya element display block element closing tags. Example 1 hai, HTML document type HTML heading put kiya gaya opening tag. Link relative jo hai put kiya gaya relative style sheet heading closing tags. हेडिंग बॉडी क्लास पुट की गई है टेक्स्ट सेंटर, सेंटर ओपनिंग टैग है। हेडिंग वन क्लास ओपनिंग टैग टेक्स्ट ग्रीन पुट किया गया 600, टेक्स्ट 5xl पुट किया गया फॉन्ट बोल्ड गिग्स फॉर गिग, और हेडिंग वन क्लोजिंग टैग्स। बटन पुट किया गया टेलविंड सीएसएस ब्लॉक सीएसएस बटन क्लोजिंग टैग्स। डिविजन क्लास बैकग्राउंड ग्रीन पुट किया गया 200 और यहाँ पैडिंग 4 पुट की गई है। मैक्सिमम जो है पुट किया गया 16 और स्पेस जो है वो यहाँ 4 पुट की गई है। स्पैन क्लास है जिसमें ब्लॉक हेडिंग 14-12 पुट किए गई है। हाइट 12 है, बैकग्राउंड ग्रीन जो है 500 है राउंड इन, और लार्ज पुट किया गया यहाँ पे 1, 2 और 3 जो है। यहाँ पे लिस्ट आपने क्रिएट की गई स्पैन क्लासेस आपने पुट करनी है ओपनिंग एंड क्लोजिंग टैग से। डिवीजन सेंटर बॉडी एचटीएमएल क्लोजिंग टैग्स। आउटपुट जो है यहाँ पे देखिए सीएसएस ब्लॉक क्लास जिसमें 1, 2, 3 जो है इस तरीके से डिस्प्ले की गई है स्पैन क्लासेस। इनलाइन ब्लॉक, इट इज यूज्ड टू डिस्प्ले एन एलिमेंट एज एन इनलाइन लेवल ब्लॉक कंटेनर। This features uses both properties mentioned above, block and inline. So this class aligns the division inline, but the difference is it can edit the height and the width of the block. Basically, this will align the division both in the block and inline fashion. Syntax, element display inline block element closing tags. Example 2, document type HTML heading opening tag, link relative put kiya gaya relative style sheet aapne put karna, or heading closing tags. बॉडी क्लास जिसमें आप पुट कर रहे हैं टेक्स्ट सेंटर, सेंटर ओपनिंग टैग, हेडिंग वन टेक्स्ट ग्रीन 600, टेक्स्ट 5xl, फॉन्ट बोल्ड गिग्स फॉर गिग, और हेडिंग वन क्लोजिंग टैग्स। बटन पुट किया गया टेलविंड सीएसएस इनलाइन ब्लॉक सीएसएस बटन क्लोजिंग टैग्स। डिवीजन क्लास बैकग्राउंड ग्रीन पुट किया गया 200, पैडिंग 4, मैक्सिमम 16 और स्पेस जो है वो यहाँ 4 पुट किया गया। स्पैन क्लासेस है जिसमें अगेन पुट किया गया इनलाइन ब्लॉक, विड्थ जो है वो 32 है, हाइट 12 है, बैकग्राउंड ग्रीन पुट किया गया 500, राउंडेड एंड लार्ज पुट किया गया स्पैन क्लासेस 1, 2 और 3। इस तरीके से आप स्पैन ओपनिंग एंड क्लोजिंग टैग से रिप्रेजेंट किया गया। डिवीजन सेंटर बॉडी एचटीएमएल क्लोजिंग टैग्स। आउटपुट यहाँ पे देखे टेलविंड सीएसएस इनलाइन ब्लॉक जिसमें 1, 2, 3 जो है वो रिप्रेजेंट किया गया इनलाइन ब्लॉक सीएसएस की फॉर्म में। इनलाइन, इट इज यूज्ड टू डिस्प्ले एन एलिमेंट एज एन इनलाइन एलिमेंट। दिस क्लास इज द डिफॉल्ट प्रॉपर्टी ऑफ द एंकर टैग्स। दिस इज यूज्ड टू place the division inline example in the horizontal manner. The inline display property ignores the height and the width set by the user. Syntax, element display put kiya gaya inline element closing tags. Example 3 hai,
डॉक्यूमेंट टाइप HTML हेडिंग ओपनिंग टैग लिंक रिलेटिव पुट किया गया एच रेफरेंस और लिंक एच रेफरेंस पुट करना है अपने लिंक रिलेटिव स्टाइल शीट हेडिंग क्लोजिंग टैग्स। बॉडी क्लास पुट की गई है टेक्स्ट सेंटर ओपनिंग टैग हेडिंग वन क्लास टेक्स्ट ग्रीन 600 टेक्स्ट 5XL और फॉन्ट बोल्ड पुट किया गया XOR की हेडिंग वन क्लोजिंग टैग्स। बटन पुट किया गया टेलविंड CSS इनलाइन क्लास पुट की गई है। बटन क्लोजिंग टैग्स डिवीजन क्लास बैकग्राउंड ग्रीन पुट किया गया 200 पैडिंग फॉर मैक्सिमम जो है पुट किया गया 16 और स्पेस जो है यान 4 पुट किया गया। अगेन स्पैन क्लासेस है जिसमें आप बैकग्राउंड ग्रीन जो है 500 और राउंडिंग लार्ज पुट कर रहे हैं वन और स्पैन जो है क्लोजिंग टैग्स। स्पैन क्लासेस है 1, 2 और 3 स्पैन ओपनिंग है क्लोजिंग टैग्स रिप्रेजेंट करना है। डिवीजन सेंटर बॉडी HTML क्लोजिंग टैग्स रिप्रेजेंट करना है। देखेंगे एक्स फॉर गीक टेलवाइन CSS इनलाइन है 1, 2 और 3 जो है रिप्रेजेंट किया गया इनलाइन की फॉर्म में। फ्लेक्स द फ्लेक्स क्लास इज मच रिस्पॉन्सिव एंड मोबाइल फ्रेंडली। इट इज यूज टू पोजिशन चाइल्ड एलिमेंट्स एंड द मेन कंटेनर। द मार्जिन डज नॉट क्लैप्स विद द कॉन्टेंट मार्जिन। द ऑर्डर ऑफ एन एलिमेंट कैन बी इजिली चेंज विदाउट एडिटिंग द HTML सेक्शन। एलिमेंट डिस्प्ले फ्लेक्स एलिमेंट क्लोजिंग टैग्स हेडिंग फॉर HTML डॉक्यूमेंट टाइप हेडिंग ओपनिंग टैग लिंक एच रेफरेंस पुट किया गया लिंक स्टाइल शीट यहाँ पे हेडिंग क्लोजिंग टैग से रिप्रेजेंट करना है। बॉडी क्लास है जिसमें आप टेक्स्ट सेंटर पुट कर रहे हैं सेंटर ओपनिंग टैग हेडिंग वन क्लास टेक्स्ट ग्रीन पुट किया गया 600 टेक्स्ट 5XL और फॉन्ट बोल्ड जो है XOR की हेडिंग वन क्लोजिंग टैग्स। बटन पुट किया गया टेलविंड CSS फ्लेक्स क्लास पुट की गई है बटन क्लोजिंग टैग्स। डिवीजन क्लास है फ्लेक्स बैकग्राउंड ग्रीन पुट किया गया 200 और पैडिंग 4 है मैक्सिमम 16। डिवीजन क्लास है फ्लेक्स 1 जिसमें बैकग्राउंड ग्रीन पुट किया गया 500 राउंडिंग राउंडेड जो है वो लार्ज पुट किया गया 1 और डिवीजन क्लोजिंग टैग्स आपने इसको रिप्रेजेंट करना है। अगेन डिवीजन क्लास है जिसमें फ्लेक्स 1 पुट की गई बैकग्राउंड कलर राउंडेड एंड लार्ज 2 और डिवीजन क्लोजिंग टैग्स। अगेन डिवीजन क्लास 3 पुट की गई है ओपनिंग एंड क्लोजिंग टैग्स रिप्रेजेंट करना और डिवीजन सेंटर बॉडी HTML क्लोजिंग टैग्स। आउटपुट जो है यहाँ पे देखें के टेलविंड CSS फ्लेक्स क्लास है जिसमें 1 फ्लेक्स है 2 डिवीजन क्लास पुट की गई है 1 डिवीजन क्लास 2 डिवीजन क्लास 3 जो इस तरीके से रिप्रेजेंट की गई है टेलविंड CSS फ्लेक्स क्लास में। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफिज एवरीवन।